मैं इस वक्त ऑटोग्राफ की साइट पे हूँ। इनका काम मैं देख के मैं हैरान रह गया, मेरा क्लाइंट भी हैरान हुआ। यहाँ पर काम 24/7 हो रहा है। आज गेट टुगेदर थी, यहाँ पे काफी डीलर आज यहाँ पे ऑलरेडी आए हुए हैं। जहाँ पे मैं मौजूद हूँ उसका आज ग्राउंड लेवल माशाल्लाह हो रहा है। ऑटोग्राफ एक ऐसा प्रोजेक्ट है जिसका कोई कंपटीशन नहीं है किसी के साथ। पाकिस्तान में देखते हैं ट्रस्ट डेफिसिट है, वो यहाँ पे आपको नहीं होने जाएगा।